रहीम अस्सलाम वालेकुम मेरी प्यारी यूट्यूब फैमिली, कैसे हैं आप सब लोग। उम्मीद करती हूँ खैरियत से होंगे। आज की वीडियो में मैं बात करूँगी एक ऐसी परेशानी के बारे में जो बच्चों से लेकर बड़ों तक सबको ही हो सकती है, और वो है लगातार खांसी। कभी खुश खांसी होती है तो कभी बलगमी खांसी होती है, कभी रात को सोने ही नहीं देती और कभी दिन भर काम करने नहीं देती। लेकिन घबराने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि आज मैं आपको बताऊंगी कुछ ऐसे घरेलू नुस्खे और एहतियाती तदाबीर जो ना सिर्फ खांसी को फौरी आराम देगी, बल्कि बार बार खांसी होने से भी आपको बचाएगी। तो चलिए जी जल्दी से वीडियो का आगाज़ कर लेते हैं और बात करते हैं अपने टॉपिक पर। लेकिन अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो भाई जल्दी से कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा ताकि मेरी नई आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले। जी दोस्तों, सबसे पहले ये समझना ज़रूरी है कि खांसी सिर्फ एक बीमारी ही नहीं बल्कि किसी मसले की अलामत है। मतलब कोई ना कोई ऐसी तकलीफ़ आ रही होती है या होती है हमारी बॉडी में जो हमें पता नहीं चलता और खांसी जा नहीं रही होती। ज़्यादातर खांसी की वजूहात ये हो सकती है कि नज़ला या ज़ुकाम, गले में इन्फेक्शन या किसी किस्म की एलर्जी, सांस की बीमारी मतलब दमा, या सीने में बलगम या फ्लू वगैरह। धुआं, गर्दो गुबार या ज़्यादा ठंडी चीज़ें खाने से भी हमारी खांसी नहीं जाती। खांसी की दो इकसाम होती है, एक होती है खुश्क खांसी जिसे ड्राई काउच कहते हैं, जिसमें बलगम नहीं बनता लेकिन गले में खराश और खिंचाव होता है। नंबर 2 पर आती है कफ वाली खांसी मतलब बलगमी खांसी जिसे वीट काउच कहते हैं। इसमें सीने में बलगम बनता है और वो खांसी के साथ बाहर आता है। मतलब जब आप खांसते हैं तो सीने में खड़खड़ की आवाज़ आती है। तो फौरी आराम देने के लिए घरेलू नुस्खा क्या हो सकता है कि ऐसा क्या किया जाए घरेलू नुस्खा कि फ़ौरी तौर पर हमें आराम आ जाए। तो उसके लिए करना क्या है, आपने करना है कि आधी चाय की चम्मच हल्दी ले लें। हल्दी प्योर हो, जो आप किचन में यूज़ करते हैं वो ही चल जाएगी। और इसके अलावा एक चुटकी काला नमक ले लें, एक चाय का चम्मच खालिस शहद ले लें और एक गिलास नीम गर्म पानी ले लें। बनाने का तरीका ये है कि जब पानी में उबाल आ जाए तो उसमें आपने हल्दी डालनी है, काला नमक डालना है। जब वो जोश आ जाए उसमें और आधा रह जाए तो आपने करना है कि इसमें एक चाय का चम्मच शहद शामिल कर देना है। सही है जी। और इसको छानने की भी ज़रूरत नहीं है क्योंकि कोई पत्ती तो डाली नहीं है इसमें। आपने ना ऐसे ही एज इट इज़ी आप इसको पी सकते हैं और सिप सिप करके पिएं, ऐसे आराम आराम से पिएं कि गले में आपको सुकून महसूस हो, गले में आपको सिकाई लगे कि हाँ कोई गला आपका साफ़ होता हुआ महसूस हो। ये नुस्खा फौरी तौर पर गले की खराश को कम करता है, खांसी को रोकता है और बलगम को पतला कर निकाल देता है। इसके अलावा ये रेमेडी करने के बाद अगर फ़िलहाल वैसे तो आराम आ जाता है, लेकिन बाज़ चीज़ें ऐसी होती है बाज़ को नहीं रास आती तो वो आराम नहीं आता। जैसे कोई डॉक्टर होता है, एक डॉक्टर के पास जाता है आराम नहीं आता और किसी दूसरे डॉक्टर के पास जाते हैं तो फौरी आराम आ जाता है। मतलब हमें ऐसा फ़ील होता है कि इस डॉक्टर ने अच्छी दवाई दी और इसने नहीं दी, जबकि दोनों ही सही रहे होते हैं। लेकिन मज़े की बात है कि हमारा दिमाग किस चीज़ को एक्सेप्ट कर रहा है, किस चीज़ को कबूल कर रहा है कि हाँ ये चीज़ हमें आराम देगी और ये नहीं देगी। तो हर चीज़ को करने से पहले आपका यकीन होना ज़रूरी है कि हाँ ये चीज़ हम कर रहे हैं तो हमें आराम आ जाएगा। तो फिलहाल अगर आपको इस रेमेडी से आराम नहीं आता है तो चंद दूसरी ऐसी रेमेडी हैं, बहुत आसान सी इजी वे है, वो आप करें इंशाल्लाह ताला, इससे तो आपको आराम आएगा। सही जी। अदरक ले लें और शहद ले लें। अदरक का रस आप निकाल लें, इसमें शहद मिलाकर आप इसको भी चाट सकते हैं। ये खांसी के लिए बेहतरीन शरबत है और आप इसको रात को सोने से पहले कर सकते हैं। दिन में आप नहीं करिएगा क्योंकि ऐसा होता है कि हम ये चीज़ सब जैसे चाटना ही होता है ना इसको, तो उसके बाद पानी पी लेंगे तो फिर वो आराम नहीं आएगा। रात को आखिरी टाइम में आपने ये अमल करना है कि अदरक का रस निकालना है, इसमें शहद शामिल करना है, इसको चाट लेना है। और इसके अलावा मुलेठी बहुत ज़बरदस्त है नज़ले खांसी के लिए। ये मुलेठी की चाय आप बना सकते हैं, ये गले की सूजिश को कम करती है। खुश्क खांसी जो होती है ना उसमें तो बेहतरीन है। इसके अलावा लहसुन का इस्तेमाल कर सकते हैं। लहसुन है ना एंटीबैक्टीरियल खसूसियात रखता है। इसको शहद के साथ मिलाकर खाने से खांसी में फौरी आराम आता है। करना क्या है कि देसी लहसुन ले लें, छील लें, 8-10 ले लें, उसको आप ड्राई रोस्ट कर लें, इतना ज़्यादा रोस्ट करें कि वो ब्लैक हो जाए कोयले की तरह। फिर उसको आप पाउडर बना लें और उसको फिर आप शहद में डाल के रात के टाइम आप इसको चाट सकते हैं। दिन में भी 1-2 दफ़ा आप चाट लें, लेकिन उसके ऊपर पानी नहीं पीना है। लेकिन लहसुन आपका देसी ही होना चाहिए, मोटा वाला हरगिज़ ना लें। इसके अलावा गर्म पानी की भाप भी ले सकते हैं क्योंकि इस तरह से ये होगा कि बलगम पतला हो जाएगा, सांस लेने में आसानी हो जाएगी, सांस खुलकर आएगा
और जब भी आपको नज़ला खांसी हो तो आप है ना सादे पानी की ना बॉयल करके आप उसकी स्टीम ले सकते हैं। और इसमें आप 4 से 5 अगर लौंग डाल लें तो क्या ही बात है, नज़ला खांसी आपका फ़ौरी आराम आ जाएगा और इसको स्टीम लेने में मज़ा भी आएगा आपको। और दूसरी बात ये कि बाज़ लोग इसमें ना क्या करते हैं, विक्स वगैरह डाल लेते हैं। भाई वो मत डाला करें, वो सीने पे जाके हमारे फेफड़ों पे जम जाती है। तो ये बहुत पहले की बातें थी, वो आप छोड़ दें। अब आपने करना ही है कि सादे पानी की स्टीम लेनी है, वो आपके लिए बेहतरीन है। ज़्यादा करके इसमें लौंग आप डाल लें, लौंग आपके गले को भी साफ़ करती है, आपके कानों के जो बंद हो जाते हैं ना उसके लिए भी बेहतरीन है, आपकी नाक भी साफ़ करते हैं, यहाँ तक कि नाक को ये हमारी जितनी ना नाक कान, हालांकि इन तीनों चीज़ों के लिए लौंग बहुत बेहतरीन है। तो आप इसकी स्टीम ले सकते हैं भाई। बच्चों को भी इसी से दिलवाएं, एक तो स्टीम है ना लेने में भी मज़ा आएगा। और बच्चों के लिए ये है कि आप है ना एक बाल्टी में या किसी बर्तन में खुले आप इस तरह से आप पानी को सादा भी उबाल के रख देते हैं, या उसमें लौंग भी होती है, कमरे में किसी रूम में जिसमें वो बच्चा सो रहा तो कोने में रख दें। और जब हवा के ज़रिए जब वो स्टीम ना जाएगी तो नाक इस तरह से बच्चे की खुल जाती है। और विक्स आप हाँ ये कर सकते हैं, विक्स तो हल्का हल्का सीने पे लगा दें, सिर्फ टच करना है, पसलियों पे लगा दें, कमर पे लगा दें, गर्दन पे लगा दें, नाक के आसपास लगा दें। और जो बहुत छोटे बच्चे होते हैं ना उनके नाखूनों पे भी हल्का हल्का लगा दें सोते वक्त। मैं ये नहीं कह रही जाग रहे, सोते हुए आप लगाएं। इससे ये होता है अगर बच्चे को ठंड लगी हुई होती है तो इससे वो जो नमूनिया वगैरह हो जाता है उससे बच्चे को बहुत फ़ायदा होता है। या उसकी कलाई पे लगा दें, या पैरों के जो नाखून होते हैं उस पर हल्की हल्की विक्स लगा दें, हल्की लगानी, ज़्यादा नहीं लगानी। या इस तरह से होता है कि बच्चे की ठंड ख़त्म हो जाती है। लेकिन ये अमल आपने करना जब बच्चा सो रहा हो, उससे पहले नहीं करिएगा। और उसके दोनों हाथ आपने कपड़े के अंदर लपेट लेना है कि रात को अगर वो उठे तो एकदम से आँखों पर, मुंह पे ना हाथ मारे, जिससे ये कि उसकी आँख में भी जा सकती है विक्स। इस बात का आपने ख्याल करना है। और अगर आपको लगे कि बच्चा बहुत ही लेगा तो आप जो हाथों के जो नाखून है ना उस पर तो ना ही लगाइएगा, आप पैरों के नाखूनों पे लगा लीजिएगा, सही है जी। इस तरह से हो गया। और साथ में कुछ एहतियातें मैं आपको बता देती हूँ खांसी को दूर करने के लिए। आपने करना ये होगा भाई, ये तमाम चीज़ें करने के बाद आपने कुछ परहेज़ भी करना है। करना ये कि ठंडे मशरूबात, आइसक्रीम का आपने परहेज़ करना है। बाहर की कोई ठंडी चीज़ें नहीं खानी। गर्दो गुबार या मिट्टी, अगर घर में भी धूल मिट्टी है, उस चीज़ से आपने बचना है। और पानी ज़्यादा से ज़्यादा पीना है, और जाके आपका जो जिस्म है हाइड्रेट रहे। और बच्चों को बार बार ठंडे मशरूबात, चॉकलेट देने की ज़रूरत नहीं है। बच्चों को चुप कराने के लिए आप चॉकलेट दे देते हैं, या कोई ना कोई जूसेस पकड़ा देते हैं कि ब्रेक टाइम में आप खा लीजिएगा। तो भाई ये नज़ला खांसी ना भी हो तब भी आपके लिए ज़हर है, आपके बच्चों के लिए ज़हर है, इसको ना ही दें तो बेहतर है। इसके अलावा आपको डॉक्टर के पास कब जाना है भाई? अगर खांसी 8-10 दिन से ज़्यादा हो गई है, ये रेमेडिया करने के बावजूद आपको आराम नहीं आ रहा है, तो आप अपने डॉक्टर के पास जाएंगे। अगर साथ में आपको बुखार हो रहा है और सांस लेने में ज़्यादा तकलीफ़ हो रही है तब भी आप अपने डॉक्टर के पास जाएंगे। इसके अलावा अगर खांसते वक्त आपको खून आ जाता है तो डॉक्टर के पास जाना तो फिर लाजमी बनता है। जी दोस्तों, ये थे खांसी के घरेलू नुस्खे, फौरी आराम का तरीका और ज़रूरी एहतियातें। याद रखें, घरेलू नुस्खे वक्ती आराम देते हैं, लेकिन अगर लंबा कोई मसला हो तो डॉक्टर को ज़रूर दिखाया करें। उम्मीद करते हैं आज की वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर अच्छी लगे तो प्लीज़ लाइक करें, कमेंट करके हौसला अफजाई करें, किसी एक के साथ लाजमन शेयर किया करें। और मज़ीद सेहतमंद टिप्स के लिए मेरे चैनल नैनतारा हेल्थ को सब्सक्राइब करना हरगिज़ ना भूलें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, उस वक्त तक के लिए मुझे इजाज़त। अल्लाह हाफिज़।